भाई लोगों, ये वीडियो देखो जो कि चीन का है। और यहाँ पर टायर में एक कुत्ता फंस जाता है और झटका तब लगता है जब ये सारे लोग उसे निकालने की बजाय हंस रहे होते हैं। अब आप ही बताओ कि असली जानवर कौन है, चीन के इंसान या ये कुत्ता? पहले ये वीडियो देखो।